तो गाइस डे 20 जो कि ये है कुछ ऐसा हमारा पिंजरा है और मैं इसके अंदर का भी आपको बताता हूँ क्योंकि एक अंडा हमारा फूट चुका है जिसमें से एक छोटा बेबी है। मैं आपको वीडियो बता देता हूँ क्योंकि अभी सो गाइस आप जैसा देख सकते हैं कि ये अंडा फूटा है और बेबी आया है छोटा। आपको बता दूंगा डे बाय डे। ये डे 20 है। बाकी आपको अगले वीडियो में बताऊंगा किसी क्या हेल्थ है बेबी की। सो मिलते हैं अगले शॉट।